back on my video. Today we will be discussing about the topic techniques of F.W. Taylor. As we are discussing my previous video regarding the two techniques of functional formalship and standardization and simplification of the work. Now the third technique is known as the word is work study. Work study has been divided into four segments, that is fatigue study, motion study, time study and basically method study, which means the four studies is being inbuilt in the concept of the basically work study. Now the first of all, it is being relevance of the fatigue study which we are going to discuss. What do you mean by the word fatigue? Fatigue ka matlab, according to F.W. Taylor, he says that if a person is working from the day one starting to the day end, he is going to be get restless. अगर एक पर्सन एक वर्कर सुबह से लेकर शाम तक लगातार काम कर रहा है तो उसकी एफिशिएंसी गिरेगी, उसकी एफिशिएंसी डिट्रॉयड होगी. नेचुरली इफ यू आल्सो वर्क फ्रॉम मॉर्निंग वट एवर द आवर्स लाइक स्टार्टिंग फ्रॉम 9 AM टू वर्क टिल 10 o'clock इन द इवनिंग और द नाइट, वी आर गोइंग टू बी रेस्टलेस इफ यू आर नॉट गेटिंग समथिंग ऑफ द लाइक ब्रेक्स. तो इसलिए उसने एक वर्ड को यूज किया फटीक. फटीक का मतलब ये है वेयर ही वॉन्ट टू डिजाइन दैट कि लगातार काम करने से आपकी एफिशिएंसी ड्रॉप डाउन होती है. दैट्स व्हाई इज गिवन ए वर्ड फटीक विच मीन्स रेस्ट इंटरवल्स. F.W. Taylor हैज डिजाइंड अ थिंग वेयर ही वॉन्ट्स टू टेल दैट अ प्रॉपर रेस्ट इंटरवल शुड बी डिजाइंड. फॉर एग्जाम्पल इन स्कूल्स इन कॉलेज इन पर्टिकुलर एवरी ऑर्गेनाइजेशन वी यूज्ड टू गेट लंच ब्रेक्स. व्हाई वी गेट लंच ब्रेक्स? बिकॉज आवर एनर्जी शुड रीगेन इट. अगर रीगेन करेंगे हम दोबारा तभी काम पे आ सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल इफ ए पर्सन इन द मॉर्निंग स्टार्ट्स अप विद 100% कैपेसिटी एंड इन द आफ्टर 2-3 hours ऑफ द वर्किंग ही गेट्स हिज एनर्जी टू बी डिट्रॉयड, ही लेफ्ट विद 50% ऑफ द कैपेसिटी. अगेन ही वांट्स अ ब्रेक टू डू द थिंग्स रीजॉइस एंड री एनर्जी. तो उसके लिए क्या चाहिए? उसको ब्रेक्स चाहिए. ब्रेक्स किसके लिए चाहिए? टू रीगेन द एनर्जी टू कम विद द अनदर एफिशिएंसी ऑफ 100%. दैट्स व्हाई ही सेड दैट देयर शुड बी प्रॉपर द फटीग स्टडी विद द प्रॉपर रेस्ट इंटरवल्स. सो लेट्स हैव अ जिपजैप ऑफ द पॉइंट्स. पॉइंट नंबर 1 सेज रेस्ट इंटरवल्स. ही सेड दैट अ प्रॉपर रेस्ट इंटरवल शुड बी देयर इन एन ऑर्गेनाइजेशन. सेकेंड, ही वॉन्ट्स टू डिटरमाइन ड्यूरेशन ऑफ रेस्ट इंटरवल्स. कितने टाइम पीरियड के होंगे? 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा, डिपेंडिंग अपॉन द वर्क एंड द ऑर्गेनाइजेशन. And the third point is number of rest intervals. Like in an organization, if a worker is working, he might get 2 intervals, he might get 3 intervals. For example, the morning he comes, after 2-3 hours, he can get a like tea break. Then after a couple of hours, he can get a lunch break. And in the evening, he can get a tea break, which means 3 intervals. But duration kitna hoga, kitne time hoga, that depends upon organization to organization. So another example, let us take an example. In a company of manufacturing, there are 3 shifts. If a person is working in that particular shift, he can work in 2 shifts, that is shift 1 and shift 3, so that he can get a break in shift 2nd. Second shift ke andar usko break mil jayega, he can get a proper rest intervals, he can regain the energy, ab wo proper usi efficiency se work kar sakta hai. And the main focus of particular F.W. Taylor was to reduce the cost. Aur cost kaise reduce hogi? Jab aapki efficiency increase hoti hai. Now second technique of the work study is method study. Now F.W. says that in a world there are different methods to do the work. Everything has a different concept of doing the work, which means the performance to find out the one best method or way of performing job. But he says that har kaam ko karne ke liye koi ek best method choose karo. There are alternative methods, par aapko choose karna jo sabse best hai. But that method should be in the method of cost reduction. Aapki cost increase na karte. तो बोलता कॉस्ट रिडक्शन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, बिकॉज अगर आप कॉस्ट रिड्यूस करें तो कैसे होगा? ही सेज दैट यू कैन इजीली इंक्रीज द प्रोडक्शन. अपनी प्रोडक्शन को इंक्रीज करो. नेचुरली प्रोडक्शन इंक्रीज होगी, आपकी क्वालिटी इंप्रूव होगी, आपकी वेस्टेज रिसोर्सेज कम होगा एंड यू कैन इजीली सेटिस्फाई योर कस्टमर्स. दैट्स व्हाई लाइक द फूड इंडस्ट्रीज यूज्ड टू अडॉप्ट दिस. तो बोलते ये क्या किया था? दिस इज नॉट अ कंसेप्ट ऑफ वन बेस्ट मेथड. लाइक इन एन इंडस्ट्री ऑफ अ शू मैन्युफैक्चरिंग, cloth manufacturing, there are 2 types of production methods. One is labor intensive, one is capital intensive. It depends upon the organization to organization. Dono method ko compare karo, which gives you a best result in production, quality, customer satisfaction, and the first priority is to reduce the cost. Cost ko reduction karte hue aapko check karna hai ki kaun sa best method aapke paas mein hai, wo aapko adopt karna hai. He always says that do not apply the things on wish or will. कोई भी ख्याली पुलाव के बेसिस पे काम नहीं करना. यू नीड टू अडॉप्ट द साइंटिफिक नॉलेज, लॉजिक चेक करो, उसके बाद ही कंपनीज के अंदर अप्लाई करो अपना मेथड. थर्ड पॉइंट स्टेट्स ही सेज दैट टाइम स्टडी. टाइम
the duration of the time clock. टाइम क्यों चाहिए? बिकॉज एवरी वर्क नीड टू डू इन ए प्रॉपर स्टैंडर्ड टाइम. हर एक काम का एक टाइम स्टिपुलेटेड होता है. फॉर एग्जाम्पल इन CBSE बोर्ड एग्जामिनेशन द टाइम पीरियड इज 3 hours फॉर द एग्जामिनेशन टू बी हेल्ड एंड कंडक्टेड एंड टू राइट द एग्जाम पेपर. सो दैट्स व्हाई इट इज बेस्ड ऑन द टाइम स्टडी. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय टाइम स्टडी? व्हाई टाइम स्टडी वॉज बीन इनबिल्ट? फर्स्ट टू डिटरमाइन द टाइम रिक्वायर्ड टू कंप्लीट द जॉब. सबसे पहले पता चले एक काम को करने के लिए कितना टाइम लगेगा. सेकेंड टू डिटरमाइन द स्टैंडर्ड टारगेट कि हमें वो टारगेट जो ऑब्जेक्टिव अटेन करना है कितने टाइम ड्यूरेशन के अंदर हम कर सकते हैं. अनलिमिटेड टाइम तो दे नहीं सकते बिकॉज वी नीड टू डू परफॉर्म डिफरेंट वर्क्स आल्सो. थर्ड टू डिटरमाइन द नंबर ऑफ वर्कर्स रिक्वायर्ड. एक काम को करने के लिए एक अगर 2 घंटे लगते हैं उस 2 घंटे में कितने वर्कर्स की जरूरत पड़ेगी सो दैट द वर्क कैन बी डन विद बिटवीन 2 hours वो पता चल जाए. थर्ड थिंग वी कैन चेक द एफिशिएंसी इन इनएफिशिएंसी वर्कर्स. फॉर एग्जाम्पल टेक्स एन एग्जाम्पल इफ ए वर्क कैन बी कम्प्लीटेड बिटवीन 2 hours स्टैंडर्ड टाइम. एक कंपनी के अंदर 2 घंटे का प्रोडक्शन का टाइम है कि 2 घंटे के अंदर आप एक शू मैन्युफैक्चर कर सकते हो. इफ ए पर्सन इज प्रोड्यूसिंग दैट शू विद इन 2 hours और लेस देन 2 hours तो वो क्या हो गया? एफिशिएंट वर्कर हो गया. बट ही इज टेकिंग मोर देन 2 hours विच मीन्स 3 hours 4 hours विच मीन्स ही इज एन इनएफिशिएंट वर्कर. हमें पता चल जाएगा कि कौन सा पर्टिकुलर वर्कर एफिशिएंट है कौन सा इनएफिशिएंट है सो दैट वी कैन वर्क ऑन दिस प्रोसेस ऑल्सो. सो दिस वॉज अ कंसेप्ट ऑन टाइम स्टडी. फोर्थ स्टडी इज मोशन स्टडी. मोशन मीन्स सी आई एम मूविंग दिस इज नोन एज अ मोशन. बट वो बोलता है मोशन के बेसिस के ऊपर मूवमेंट्स के बेसिस पे भी कंपनी के बहुत ज़्यादा कंसेप्ट कॉस्ट के साथ में जुड़े हुए हैं. ही सेज दैट द मोशन स्टडी वॉज डन टू डिटरमाइन द मूवमेंट्स वाइल परफॉर्मिंग द जॉब. आप काम करते करते कितनी मूवमेंट्स करते हैं हमें पता भी नहीं चलता. हमारी मूवमेंट्स कहीं प्रोडक्टिव होती कहीं अनप्रोडक्टिव होती हैं. सो वी नीड टू फाइंड आउट द प्रोडक्टिव एंड अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स एंड टू एलिमिनेट और कट डाउन द अननेसेसरी स्टेप्स. हमें एक फ्योर ने बोला कि जितने भी अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स हैं वी नीड टू कट डाउन दैट, वी नीड टू शॉर्ट डाउन दैट, वी नीड टू एलिमिनेट दैट बिकॉज वी नीड टू फोकस ओनली ऑन द प्रोडक्टिव मूवमेंट्स. अगर एलिमिनेट कर देंगे हम अनप्रोडक्टिव को द मोर कॉस्ट कैन बी रिड्यूस्ड बिकॉज द एफिशियंसी और द एनर्जी ऑफ द वर्कर्स कैन बी सेव्ड. लेट अस टेक एन एग्जाम्पल. अगर एक वर्कर है उस वर्कर को 18 स्टेप्स लगते हैं अगर वो ब्रिक को उठाता है और एक जगह पे रखता है. बट नेचुरली FW टेलर ही सेज दैट नेचुरली दैट वर्क कैन बी डन विद इन 5 steps. 18 में से कितने स्टेप्स में कर सकता है वो? 5 steps बिकॉज द 13 steps वर अनप्रोडक्टिव विच मीन्स सिंगल टाइम एक्टिविटी के ऊपर 13 steps हैं. अगर वो एक्टिविटी 1000 times करता है एक दिन में विच मीन्स 13,000 steps वर अनप्रोडक्टिव. ही कैन ईजिली सेव हिज एनर्जी. सो इसलिए कंपनी ने एक और चीज की है. नाउ द कंपनीज आर फोकसिंग ऑन दिस स्टडी टू मेक सूटेबल डिजाइंस फॉर द वर्कर्स टू और द पर्टिकुलर मैनेजर्स और द पर्टिकुलर एम्प्लॉयज टू सिट. जहाँ पे आप बैठते हो वहाँ पे अगर आपको बार बार झुकना पड़ता है दे हैव अरेंज टूल्स दे हैव अरेंज कैबिनेट्स सो दैट द मूवमेंट्स ऑफ द बॉडी अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स कैन बी स्टॉप्ड द वर्क कैन बी इंक्रीज्ड. वो कैसे हो सकता है? जब आप अनप्रोडक्टिव मूवमेंट्स को एलिमिनेट करोगे एंड मेन फोकस करोगे कंपनी के मेन काम पे. बोलता है दैट्स व्हाई द मूवमेंट्स ऑफ अनप्रोडक्टिव नेचर शुड बी स्टॉप सो दैट द एफिशिएंसी लेवल ऑफ द वर्कर्स कैन बी इंक्रीज. नेचुरली द कॉस्ट स्ट्रक्चर विल बी रिड्यूस. दैट्स इट. सो दिस वॉज अ कंसेप्ट ऑफ वर्क स्टडी वेयर वी हैव डन द फोर्थ पर्टिकुलर एलिमेंट्स ऑफ दिस 4 segments फटीग स्टडी मेथड स्टडी टाइम स्टडी एंड मोशन स्टडी. Thank you so much, students. Do visit my next video on the further topic of techniques and principles of FW Taylor. Thank you.